अगर तुम भी सिनेमैटिक वीडियो या इंट्रो बनाते हो तो ये साउंड इफेक्ट तुम्हारे लिए है, जिसकी मदद से तुम अपने सिनेमैटिक वीडियो को नेक्स्ट लेवल ले जा सकते हो। तो इस पैक में तुम्हें कौन से सिनेमैटिक साउंड इफेक्ट मिलेंगे, इसका प्रीव्यू दिखाता हूँ। तो ये सब साउंड इफेक्ट लेने के लिए तुम्हें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पे क्लिक करना है और अपने लिए सिनेमैटिक साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर लेना है। अगर आपको इस तरह का सिनेमैटिक टेक्स्ट रिवील बनाना है तो नेक्स्ट वीडियो इस पे बनाने वाला हूँ, तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना।